बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं पुणी बड़ सूचना नुआ अपडेट आसूची पुणी एक लघुचाप एपटे बड़ दिन में कमिब शीत नुआ वर्ष पुणी थराइब एपटे आसंता 24 घंटे श्रीलंका मारी आसूची सामुद्रिक बात्या पुणी हेब कि बड़ वर्षा विदेशी पानीपाग संस्थार आकलन पाखे आसूची भय बढ़ुछि। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपण देखुछंती आजिरो ताजा खबर तबे याकु नै कोन रहिछि डिटेल्स इन्फॉर्मेशन आजिरो वीडियो रे आपण माने जानि परिबे तबे आपण माने जानिबा पई वीडियो को शेष पर्यंत देखंतु ता पूर्वरु वीडियो को लाइक करंतु जदि पाउछंती आपनकर संग साथी मान को वीडियो को शेयर करनियतु जदि आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछंती पूर्वरु सब्सक्राइब करनाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तबे आसंता 24 घंटे रे श्रीलंका को मारी आसीबो सामुद्रिक झड़ बात्या आज सकाळे दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर ओलमार्क लो प्रेशर जहाँकि लघुचाप सृष्टि होइछे किंतु भारत उपकूल आड़ को अग्रसर हेब नाही बंगोपसागर उपरे अवबाତରେ परिणत होई भारत महासागर निकट रे घुरी बुलिबो पर लघुचाप सामुद्रिक झड़े परिणत होई दक्षिण आड़ को अग्रसर होई आसंता 24 घंटे रे श्रीलंका पटे गति करिबो आ एपटे राज्य में शीतर प्रभाव जारी रहिथिले सुधा रातिर तापमात्रा सामान्य बढ़िछे। 2 दिन तले जी उदयगिरीर तापमात्रा 5 डिग्री को खसी आसीथिबा बेले गत राति रे एठारे 6.4 डिग्री रातिर तापमात्रा रेकर्ड होइछे। यातिस समिलीगुड़ा रे रातिर तापमात्रा 7.0 डिग्री फुलबाणी और किरई रे 8 डिग्री केन्दुझर रे 8.8 डिग्री सुंदरगढ़ रे 9.3 डिग्री झारसुगुड़ा रे 9.6 डिग्री और दारिंगबाड़ी रे 10 डिग्री लेखाएं रेकर्ड करा जाइछे। आसंता 3 दिन पर्यंत राति तापमात्रा रे विशेष परिवर्तन हेब नाही। परवर्ती समय रे राज्यर पारद स्तर 2 ରୁ 3 डिग्री पर्यंत वृद्धि पाइब बोली आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु कहा जाइछे। अन्यपटे 25 तारिख अर्थात बड़ दिन राज्य में शीतर प्रकोप कम रहिबो और नुआ वर्ष दिन प्रबल शीत हेबो बोली पानीपाग विशेषज्ञ माने पूर्वानुमान करिसेंती। पानीपाग विशेषज्ञ सुरेंद्रनाथ पशुपालक कहिसेंती 24 ରୁ 26 तारिख मध्य सर्वनिम्न तापमात्रा 2 ରୁ 4 डिग्री पर्यंत बढ़ी पारे। 25 तारिख अर्थात बड़ दिन में राज्य में शीत कम रहिबो। उपकूल ओडिशा रे 28 तारिख रे सर्वनिम्न तापमात्रा 3 डिग्री कमिबा बेले अभ्यंतरण ओडिशा रे 27 और 28 तारिख रे तापमात्रा 5 ରୁ 6 डिग्री कमिया जोगो प्रबल शीत हेबार संभावना रही फल एही शीत नुआ वर्ष जाए चालू रहिबो। आ एपटे 2023 मसीहार पानीपाग चलित वर्ष ठारू भिन्न होई पारे बोली डॉक्टर पशुपालक पूर्वानुमान करिसेंती। विश्व मंडलीय प्रशांत महासागर जलपतन और गभीर जलर तापमात्रा निम्न वायुमंडल पूर्वा पवन और उत्तर वायुमंडल में पश्चिमा पवन विभिन्न अंतर्जातीय मॉडल पूर्वानुमान कहूछि गत 3 वर्ष धरी लाल लीना सक्रिय रहिबा परे आसंता वर्ष आरंभ में दुर्बल होइजिबो। जून 2023 पर्यंत न्यूट्रल अवस्था रहिबो आ एहा परे एल लिनो अवस्था फेरिबार संभावना रहिछे। एल लिनो समय अधिक गरम और सुखिला पाग रहिबार संभावना थाए। विगत एल लिनो वर्ष मानक अनेक वर्ष देश में मौसुमी वर्षा कम सहित अनियमितता देखा जाइछे। आसंता वर्ष जनवरी जून पर्यंत राज्य में तापमात्रा स्वाभाविक ठारू 40% अधिक रहिबार संभावना रही फल चलित वर्ष शीत शीघ्र छाड़िबो और गरम अधिक हेबो बोली पूर्वानुमान करा जाइछे।